Hello everyone, welcome to Mind Review. I am Sakshi Kaushik. So as you would be knowing that we are doing a 45 days marathon on general psychology and abhi tak ki jo videos upload hui hain from day 1 to day 22, we have discussed a lot of things. Humne psychology ke basics padhe, history of psychology pe dhyan diya, biopsychology ke bahut sare topics cover kiye, schools of thoughts kiye psychology ke, and we covered a lot of other things. So if you have missed any video from day 1 to day 22, make sure you also watch them because they are going to be really very, very beneficial for you. So the link of the playlist is in the description box below. And today is day 23 of our 45 days marathon. तो आज से हम शुरू करेंगे sensation and perception का जो unit होता है psychology में उसकी पढ़ाई. So since today is the first day of sensation and perception unit, so we will be talking all about sensation today. कि sensation क्या होता है, इसमें various theories क्या हैं, जैसे कि signal detection theory क्या होती है, absolute threshold क्या होता है, just noticeable difference क्या होता है, and so much more we are going to discuss. So make sure कि आपके पास अपनी notebook और अपना pen ज़रूर रखा हो so that you can make notes simultaneously and let us get started. So the very first thing that we need to know is what is sensation? क्योंकि हम sensation की एक पूरी unit को cover करने वाले हैं तो हमें पता होना चाहिए कि sensation क्या होता है, right? So as the definition suggests, it is the process that occurs when special receptors in the sense organs are activated, allowing the various forms of outside stimuli to become neural signals in the brain. तो होता क्या है कि हमारे जो sense organs होते हैं, right? Sense organs के बारे में भी हम आगे जाके पढ़ेंगे कि क्या various sense organs हैं, जैसे eye हो गया, ear हो गया, इन सब का structure भी cover करेंगे हम कल और परसों आने वाली videos में, right? तो बहुत सारे जो है special receptors present होते हैं हमारे sense organs के अंदर, and these special receptors, they get activated. Right, whenever some kind of outside stimuli comes, the special receptors present in our sense organs get activated. और जब ये special receptors activate हो जाते हैं, तो जो stimuli हमारे body के बाहर थी, environment में थी, outside stimuli थी, ये special receptors उन stimuli को convert कर देते हैं neural signals में, and these neural signals are present in our brain, जो फिर हमें जिससे information मिलती है कि हमको कोई चीज़ सुनाई दी, कोई चीज़ दिखाई दी, कोई चीज़ feel हुई, right? So this is what is known as sensation. Next is another important term that you need to know about is transduction. अब transduction क्या होता है? So basically it is the process of converting the outside stimuli into neural activity. तो जो हमने बात की कि sensation में क्या हो रहा है कि special receptors हैं हमारे sense organs में जो इस outside stimuli को neural signals में convert कर रहे हैं, neural activity में convert कर रहे हैं. तो ये जो process है outside stimuli को convert करना into neural signals, this process is known as transduction. इसी process को बोलते हैं हम transduction. And then let us also talk about these sensory receptors. ये जो हम special receptors इतनी देर से बोल रहे थे, इनको हम बोलते हैं basically in the official terms we call them as sensory receptors. Sensory receptors एक तरीके के specialized neurons होते हैं, जो मतलब कि you know they receive the signals. एक जगह से सिग्नल रिसीव किया, सेंस ऑर्गन से सिग्नल रिसीव किया, आगे ब्रेन में उस सिग्नल को फॉरवर्ड किया. सो दिस इज़ द रोल ऑफ सेंसरी रिसेप्टर्स, राइट? अब सेंसरी रिसेप्टर की कोई पूछेगा एग्जांपल्स क्या हो सकते हैं, है ना, मतलब कैसे काम करते हैं सेंसरी रिसेप्टर्स. तो हमारी जो डिफरेंट सेंस ऑर्गन्स है, फॉर एग्जाम्पल आई इज़ वन ऑफ आर सेंस ऑर्गन, राइट? आँखें, आईज. तो जो आई है उसमें रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं, उन रिसेप्टर्स को हम आईज के सेंसरी रिसेप्टर बोलते हैं. जब उन रिसेप्टर्स के अंदर लाइट एंटर करती है, ओनली देन वी आर एबल टू सी समथिंग, राइट? या फिर जो ईयर्स की अगर हम बात करें, जब ईयर्स के अंदर कोई वाइब्रेशन आती है तभी हम कुछ सुन पाते हैं, बिकॉज ईयर्स में जो प्रेजेंट है सेंसरी रिसेप्टर, दे
catch those vibrations as an outside stimuli and then convert that outside stimuli of vibrations to neural signals in our brain which helps us to actually hear, right? तो ये बातें हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं. आई होप आपने इन चीज़ों को अपने नोटबुक में लिख लिया होगा कि सेंसेशन क्या होता है, ट्रांसडक्शन क्या होता है, सेंसरी रिसेप्टर्स क्या होते हैं. राइट नाउ लेट अस मूव फॉरवर्ड. अब एक क्वेश्चन आता है कि व्हाट स्टिमुलाई वी रिस्पॉन्ड टू. अब देखो हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारे आसपास जो चीज़ें हैं उसमें तो बहुत सारी स्टिमुलाई प्रेजेंट है. अगर आप अभी अपने घर में भी बैठे हो तो भी जो बाहर आवाज़ें आ रही है, जैसे कार, कोई कार का हॉर्न बजा रहा है, मे बी कोई एनिमल्स हैं जिनकी आवाज़ आ रही है, या फिर मे बी कोई बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन हो रहा है जिसकी आवाज़ आ रही है, आपके घर के अंदर हो सकता है कोई म्यूज़िक चल रहा हो, या फिर आपके पेरेंट्स या आपके रूममेट्स कुछ बातें कर रहे हो, सो देयर आर लॉट ऑफ स्टिमुलाइज दैट आर प्रेजेंट इन आर एनवायरनमेंट. बट हम कौन से स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करेंगे, ठीक है, कौन से स्टिमुलाई को हम अटेंशन देंगे और कौन सा स्टिमुलाई को हम इग्नोर करेंगे, वो कैसे डिसाइड होगा. लेट अस रीड अबाउट दिस. तो सबसे पहली चीज जो इसमें आती है वो आती है जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस की. और ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इवन इन साइकोफिजिक्स इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस. तो इसका मतलब क्या होता है, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस. तो यहाँ पे आप एक डेफिनेशन देख सकते हो, ये डेफिनेशन जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस की ही है. राइट, व्हाट डज इट से, इट इज़ द स्मॉलेस्ट डिफरेंस बिटवीन टू स्टिमुलाई दैट इज डिटेक्टेबल ओनली 50% ऑफ द टाइम. तो जो सबसे छोटा डिफरेंस होगा दो स्टिमुलाइज के बीच में, जिसको हम सिर्फ 50% ऑफ द टाइम्स में डिटेक्ट कर सकते हैं, दैट इज नोन एज जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस. अब ये चीज़ आपको सिर्फ डेफिनेशन से तो शायद समझ नहीं आई होगी, राइट? सो कीपिंग दिस इन माइंड, मैं अब आपको इस चीज़ को एक एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ. सो फॉर एग्जाम्पल यू हैव अ रेडियो, यहाँ पे आप एक रेडियो की इमेज देख रहे हैं, राइट? हो सकता है आपके पास एक रेडियो हो, या फिर आपने फोन में म्यूजिक चला रखा है, या फिर जो कार का रेडियो होता है वो चला रखा है, राइट? और उस रेडियो में से म्यूजिक आ रहा है, एक साउंड आ रही है, दैट मीन्स म्यूजिक मतलब एक साउंड होता है जो आप सुन सकते हो, एंड दैट साउंड कैन बी कंसिडर्ड एज स्टिमुलाई. तो करंटली जो म्यूजिक है उसको हमने 30 जो वॉल्यूम होता है ना, जब हम चेंज करते हैं वॉल्यूम तो एक 30 वॉल्यूम होता है, उस 30 वॉल्यूम पे हमने म्यूजिक को रखा हुआ है. तो वो जो 30 वॉल्यूम पे म्यूजिक रखा हुआ है उसको हम कंसिडर कर सकते हैं एज स्टिमुलस 1, है ना, क्योंकि वो एक साउंड है जो हमारे आउटसाइड इन्वायरमेंट जो है उससे आ रही है, सो दैट विल बी कंसिडर्ड एज अ स्टिमुलस. तो वो जो 30 नंबर साउंड पर म्यूजिक चला रहे हैं हम, वो हो जाएगा आपका स्टिमुलस 1. Now the smallest difference that will be there in this sound which is in this music or in this sound which is currently at 30, the smallest difference in that sound which will occur so that we are able to, you know, get to know ki haan bhai kuch change hua hai radio ki volume mein. अगर मैंने रेडियो की वॉल्यूम को 30 से 29 कर दिया, राइट, अभी वॉल्यूम 30 थी पर मैंने उसको चेंज करके 29 कर दिया, तो हो सकता है कि इतना सा चेंज होने से किसी को ज़्यादा फर्क ना पड़े, राइट, किसी को ये ना लगे कि वॉल्यूम कम हुआ है, ये नहीं पता लगेगा. बट अगर मैंने 30 से ड्रास्टिकली चेंज कर दिया टू से 20, ठीक है, पूरा 10 वॉल्यूम कम कर दिया, तो एकदम से नोटिस होगा कि भाई कुछ तो स्टिमुलेशन जो आउटसाइड इन्वायरमेंट से आ रही थी उसमें कुछ कमी आई है, नॉइज़ थोड़ी कम हो गई, सो जो हमारी आउटसाइड स्टिमुलाई है उसमें कुछ चेंज हुआ है. तो ये तो था एक ड्रास्टिक चेंज कि मैंने 30 से डायरेक्टली 20 कर दिया तो इसीलिए वो डिटेक्ट हो गया. बट जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस, जैसा कि नेम सजेस्ट करे कि जस्ट, यू नो, जस्ट का मतलब क्या होता है, बस थोड़ा सा, तो वो छोटा सा डिफरेंस जो होता है दो स्टिमुलाई के बीच में, जिसको हम 50% ऑफ द टाइम तो डिटेक्ट कर सकते हैं और 50% ऑफ द टाइम डिटेक्ट नहीं कर पाते. हो सकता है हम किसी और चीज़ में ऑक्यूपाइड हों और ये जो डिक्रीज भी हुआ है वॉल्यूम में वो हम ना समझ पाए क्योंकि वी आर ऑलरेडी ऑक्यूपाइड समवेयर एल्स और हमको नहीं ये डिफरेंस इतना पता लगा, राइट?
तो जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस का जो कॉन्सेप्ट है, इट वॉज गिवन बाय अर्नेस्ट वेबर. ये जो नाम है आपको याद रखना है, राइट, अ वेरी इंपॉर्टेंट नेम. एंड जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस का जो कॉन्सेप्ट है वो अर्नेस्ट वेबर ने दिया था, और उसमें वो यही समझाने की कोशिश कर रहे थे कि जो सबसे छोटा डिफरेंस होता है बिटवीन टू स्टिमुलाई, जो कि हम 50% ऑफ द टाइम डिटेक्ट कर पाते हैं और 50% ऑफ द टाइम वो डिटेक्ट नहीं हो पाता, राइट. सो दिस इज अबाउट जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस. अब हमारा क्वेश्चन क्या था कि व्हाट स्टिमुलाई वी रिस्पॉन्ड टू. तो इस केस में, जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस के केस में, अगर इस स्टिमुलाई को, यानी कि जो वॉल्यूम में चेंज हुआ वो मैंने डिटेक्ट कर लिया, दैट मीन्स आई रिस्पॉन्डेड टू दिस स्टिमुलाई, है ना. पर अगर मैं इस चेंज को डिटेक्ट नहीं कर पाई, दैट मीन्स आई डिड नॉट रिस्पॉन्ड टू द स्टिमुलाई, राइट. तो ये क्वेश्चन हमारा, ये पहली थ्योरी थी जिससे आंसर हुआ. नाउ नेक्स्ट टॉपिक, एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड. तो ये भी कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है. एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड का कॉन्सेप्ट दिया था गुस्ताव फेचनर ने. तो इनका नाम भी आप लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट नेम हु गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड, इट इज गुस्ताव फेचनर. अब एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड का क्या मतलब है? इट इज द लोएस्ट लेवल ऑफ स्टिमुलेशन दैट अ पर्सन कैन कॉन्शियसली डिटेक्ट 50% ऑफ द टाइम द स्टिमुलेशन इज प्रेजेंट. अभी क्योंकि आप ये डेफिनेशन दोनों चीज़ों की, जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस और एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड की, फर्स्ट टाइम सुन रहे हो सकता है आपको लगे कि ये तो जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस वाली ही डेफिनेशन है ना. बट एक बड़ा माइन्यूट सा डिफरेंस है दोनों में. वो डिफरेंस क्या है? जस्ट फोकस ऑन हाउ दिस सेंटेंस स्टार्ट्स. एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड इज द लोएस्ट लेवल ऑफ स्टिमुलेशन, वेयर एज जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस वॉज द स्मॉलेस्ट डिफरेंस बिटवीन टू स्टिमुलाई. तो जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस में हम दो अलग अलग स्टिमुलाई के बीच में सबसे छोटा डिफरेंस ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, वेयर एज एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड में हम ये देख रहे हैं कि वो लोएस्ट लेवल ऑफ स्टिमुलेशन क्या है, मतलब वो लोएस्ट लेवल क्या है जिस पे आपको रियलाइज होगा कि आपके इन्वायरमेंट में कोई स्टिमुलाई प्रेजेंट है. यहाँ पे जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस में तो आपको पता था कि भाई स्टिमुलाई प्रेजेंट है, जो कि है रेडियो की नॉइज. बट जब मैं उस रेडियो की नॉइज या उस रेडियो की वॉल्यूम को डिक्रीज या इंक्रीज करती हूँ, तब क्या आप उस स्टिमुलाई का चेंज डिटेक्ट कर पा रहे हो? वो था जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस. बट एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड में क्या है कि रेडियो की मैंने नॉइज ही बंद कर रखी है और धीरे धीरे मैं उस नॉइज को बढ़ाना शुरू करूंगी, और जो कौन सा वो लोएस्ट लेवल होगा, लोएस्ट वॉल्यूम कौन सी होगी जिस पे आपको रियलाइज होगा कि कोई रेडियो बज रहा है आपके पास में, तो ये होता है एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड, राइट. द लोएस्ट लेवल ऑफ स्टिमुलेशन, वो सबसे छोटा स्टिमुलेशन जो एक इंसान को चाहिए सो दैट दैट पर्सन कैन कॉन्शियसली डिटेक्ट कि कोई स्टिमुलाई प्रेजेंट है, कोई स्टिमुलेशन प्रेजेंट है. और इसमें भी 50% ऑफ द टाइम द पर्सन इज एबल टू डिटेक्ट, 50% ऑफ द टाइम वो स्टिमुलाई ऐसे ही वेस्ट में चली जाती है क्योंकि हमारा अटेंशन नहीं होता उसके टूवर्ड्स, राइट. तो आई होप आपको ये चीज़ भी समझ आ गई होगी. Now let us move further. अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और बतानी है, क्योंकि हमने जस्ट नोटिसेबल डिफरेंस पढ़ा है, एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड पढ़ा है, तो एक और चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए, एंड दैट इज सबलिमिनल स्टिमुलाई. इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट डाउन द स्पेलिंग सबलिमिनल स्टिमुलाई, SUBLIMINAL, ये हो गया सबलिमिनल, और स्टिमुलाई का स्पेलिंग तो आपको पता ही है. अब सबलिमिनल स्टिमुलाइज क्या होते हैं? दीज आर स्टिमुलाइज विच आर बिलो द थ्रेशहोल्ड लेवल, ठीक है. जितनी भी स्टिमुलाई हमारे इस एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड यानी कि थ्रेशहोल्ड लेवल से नीचे होंगे उनको हम बोल देते हैं सबलिमिनल स्टिमुलाई. दैट मीन्स वो स्टिमुलाई थ्रेशहोल्ड के इतना नीचे हैं कि एक इंसान के लिए वो डिटेक्ट करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है. सो दोज आर नोन एज सबलिमिनल स्टिमुलाई. ओके, नाउ वी कम टू द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ टुडेज वीडियो, दैट इज सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी. बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी समझने में, तो मेक श्योर कि आप इसमें कंप्लीट अटेंशन दे रहे हैं. आई नो द वीडियो इज़ अ लिटिल लॉन्गर, बट प्लीज़ अंडरस्टैंड दिस इज़ फॉर योर बेनिफिट. एक स्ट्रेच पे सिर्फ 20 मिनट अगर बैठ के आप पढ़ लेते हो, इट विल बी वेरी गुड फॉर यू, राइट. इंस्टेड ऑफ स्क्रोलिंग इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉर 1 आवर्स, यू जस्ट नीड टू गिव 20 to 30 minutes टू योर स्टडीज सो दैट यू आर, यू नो, at par and you know the concepts of psychology.
चलिए तो बहुत हो गया वो वाला लेक्चर, अब वापस आते हैं पढ़ाई के लेक्चर पे। सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी क्या कहती है ना? तो सबसे पहले तो सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी किसने दी थी? इट वॉज ऑल्सो गिवन बाय गुस्ताफ फेचनर, हु गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ एब्सोल्यूट थ्रेशहोल्ड। नाउ व्हाट इज द सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी यूज्ड फॉर? इट इज यूज्ड टू कंपेयर आवर जजमेंट और द डिसीजंस वी मेक अंडर अनसर्टेन कंडीशंस। अब देखो अनसर्टेन कंडीशंस क्या हो सकती हैं? अनसर्टेन कंडीशंस या फिर एम्बिगुअस सिचुएशंस वो सिचुएशंस होती है जिसमें हम श्योर नहीं होते कि क्या हो रहा है, राइट? वी आर नॉट श्योर ऑफ व्हाट स्टिमुलाई इज प्रेजेंट अराउंड अस, वी आर नॉट श्योर ऑफ व्हाट सिचुएशन वी आर इन, वी आर नॉट श्योर ऑफ व्हाट कॉन्सिक्वेंसेस विल बी देयर ऑफ दिस पर्टिकुलर सिचुएशन। तो सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी को यूज किया जाता है सो एज टू कंपेयर आवर डिसीजंस, सो एज टू कंपेयर आवर जजमेंट एबिलिटीज व्हेन वी आर प्रेजेंट इन सच अनसर्टेन कंडीशंस, इन सच सिचुएशंस जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा न्यू और डिफरेंट है, राइट? नाउ द एबिलिटी टू डिटेक्ट एनी फिजिकल स्टिमुलस इज बेस्ड ऑन हाउ स्ट्रॉन्ग इट इज एंड हाउ मेंटली एंड फिजिकली प्रिपेयर्ड द इंडिविजुअल इज। तो अभी तक हम यही बातें कर रहे थे कि क्या हम जो हमारी सराउंडिंग्स में स्टिमुलाई प्रेजेंट है, सबसे पहले तो क्या हम उस स्टिमुलस का प्रेजेंस डिटेक्ट कर पा रहे हैं या नहीं, राइट? और दूसरी बात, अगर हमने उस स्टिमुलस का प्रेजेंस को डिटेक्ट कर लिया है तो उस स्टिमुलस के कोई चेंजेस होते हैं उस स्टिमुलस के अंदर, तो क्या हम उस चेंज को डिटेक्ट कर पा रहे हैं कि नहीं। सो जो एबिलिटी होती है किसी भी फिजिकल स्टिमुलस को डिटेक्ट करने की, उसका प्रेजेंस या फिर उसका एब्सेंस, उस स्टिमुलस में कोई चेंज हुआ या फिर वो स्टिमुलस अभी तक सेम है, वो एबिलिटी काफ़ी चीज़ों पे डिपेंड करती है। द फर्स्ट थिंग ऑन विच इट डिपेंड्स इज कि वो स्टिमुलस कितना स्ट्रांग है, राइट? वो जो फिजिकल स्टिमुलस जिसको हमें डिटेक्ट करना है वो खुद कितना स्ट्रांग है। अगर वो स्टिमुलस ही वीक है, जैसे कि सबलिमिनल स्टिमुलाई है जो थ्रेशहोल्ड लेवल से भी नीचे है, तो ऑफकोर्स कोई डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, राइट? पर अगर वो स्टिमुलस स्ट्रांग इनफ है कि कोई भी इंसान उसको डिटेक्ट कर ले, उसका इतना थ्रेशहोल्ड है, तो फिर वो हमारी एबिलिटी टू डिटेक्ट पर असर देगा। And the second thing which on which the ability to detect any physical stimulus depends is how mentally and physically prepared the individual is. देखो कभी कभी क्या होता है कि हमारे आस पास कोई ना कोई स्टिमुलाई होता है, right? लेकिन मे बी साउंड का स्टिमुलाई या फिर विजन में देखने वाला स्टिमुलाई, पर क्या होता है कि आर माइंड इज ऑक्यूपाइड समवेयर एल्स, हमारा दिमाग कहीं और ऑक्यूपाइड है, या फिर हम फिजिकली प्रेजेंट नहीं है उस जगह पे, तो जो भी कोई इंसान हमें कुछ बात बता रहा है हम उसको समझ नहीं पा रहे। सो इन दैट केस ऑल्सो वी आर नॉट एबल टू एक्चुअली ग्रैस्प द स्टिमुलस, क्योंकि हम मेंटली प्रेजेंट नहीं है उस एरिया पे, मेंटली कहीं और ऑक्यूपाइड है, या फिर हो सकता है कि फिजिकली हम वहाँ पे अच्छे से प्रेजेंट नहीं है तो नहीं देख पा रहे। सो देयरफॉर द एबिलिटी टू डिटेक्ट एनी फिजिकल स्टिमुलस वुड डिपेंड अपॉन नंबर वन हाउ स्ट्रॉन्ग दैट स्टिमुलस इटसेल्फ इज, एंड नंबर टू हाउ मेंटली एंड फिजिकली प्रिपेयर्ड द इंडिविजुअल इज हु हैज टू डिटेक्ट दैट फिजिकल स्टिमुलस, राइट? अब इस सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी में काफ़ी सारी चीज़ें भी बताई गई है, वो चीज़ें क्या हैं अभी आपको ध्यान से सुनना है, प्लीज़ आई रिक्वेस्ट, राइट? अब जो हम स्टिमुलस की इतनी देर से बात कर रहे हैं, दिस स्टिमुलस कैन आइदर बी प्रेजेंट और बी एब्सेंट, राइट? दो ही चीज़ें हो सकती है कि या तो जो स्टिमुलस है वो प्रेजेंट हो, स्टिमुलस मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ जो हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है, इट कैन बी नॉइज, इट कैन बी अ पीस ऑफ पेपर, कुछ भी चीज़ जो हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है जिसको हम अपने सेंस ऑर्गन्स के थ्रू यू नो या तो फील कर सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं या स्मेल कर सकते हैं। सो दिस स्टिमुलाई कैन आइदर बी प्रेजेंट और इट कैन बी एब्सेंट, दो ही चीज़ें हो सकती है, इसके अलावा तो कुछ हो नहीं सकता, राइट? तो क्योंकि एक स्टिमुलस कैन आइदर बी प्रेजेंट और एब्सेंट, इन टर्न जो इंडिविजुअल है दैट इंडिविजुअल कैन आइदर डिटेक्ट कि जो स्टिमुलस है वो प्रेजेंट है, या फिर दैट इंडिविजुअल कैन से दैट द स्टिमुलस इज नॉट देयर। सो इफ द इंडिविजुअल इज एबल टू डिटेक्ट कि स्टिमुलस इज प्रेजेंट, देन वी से दैट इट इज अ हिट,
हिट क्यों है? क्योंकि स्टिमुलस प्रेजेंट थी और इंडिविजुअल ने भी बोल दिया कि स्टिमुलस इज प्रेजेंट, आई एम एबल टू डिटेक्ट इट. तो दैट इज अ हिट, HIT, हिट बोलते हैं उसको, कि अब ये एक हिट हो गया क्योंकि इंडिविजुअल ने बोल दिया कि स्टिमुलस डिटेक्टेबल है और स्टिमुलस जो है वो प्रेजेंट है. बट अगर इंडिविजुअल ने बोल दिया कि स्टिमुलस नहीं है, देयर इज नो स्टिमुलस देयर, तो हम उसे मिस बोल देंगे, MISS. तो मिस क्यों बोल देंगे? क्योंकि फॉर बाय चांस स्टिमुलस प्रेजेंट है बट इंडिविजुअल ने बोल दिया कि स्टिमुलस तो एब्सेंट है, तो वो एक तरीके से इंडिविजुअल का मिस हो गया टू डिटेक्ट दैट स्टिमुलाई, राइट? सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ हिट और मिस. ओके, एंड ऐसा भी हो सकता है कि जो इंडिविजुअल है वो फॉल्सली रिपोर्ट कर दे स्टिमुलाई को एज प्रेजेंट व्हेन इट इज एक्चुअली नॉट प्रेजेंट. ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि स्टिमुलस जो है वो प्रेजेंट ही ना हो, पर इंडिविजुअल बोल दे कि भाई स्टिमुलस तो प्रेजेंट है, मुझे तो स्टिमुलस का पता लग रहा है. तो उस केस में हम क्या बोलते हैं कि फॉल्स अलार्म है. फॉल्स अलार्म मतलब कि इंडिविजुअल को एक गलत इन्फॉर्मेशन पता लग रही है. व्हेन द स्टिमुलस इज नॉट प्रेजेंट एंड द इंडिविजुअल इज सेइंग दैट द स्टिमुलस इज प्रेजेंट, देन दैट मीन्स दैट इट इज अ फॉल्स अलार्म, राइट? और अगर ऐसा कोई इंडिविजुअल कर दे कि बोल दे कि स्टिमुलस नहीं है पर वहाँ पे स्टिमुलस एक्चुअली प्रेजेंट हो, तो उस केस में तो हमने डिस्कस कर लिया है कि स्टिमुलस वुड बी मिस, राइट? और अगर ऐसा हो जाए कि स्टिमुलस प्रेजेंट नहीं है और इंडिविजुअल भी बोल दे दैट द स्टिमुलस इज नॉट प्रेजेंट, तो उस केस में क्या हो जाएगा? करेक्ट रिजेक्शन, कि जो इंडिविजुअल है उसने करेक्टली रिजेक्ट कर दिया कि स्टिमुलस प्रेजेंट नहीं है बिकॉज इट वॉज एक्चुअली नॉट देयर. तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, हिट मिस, फॉल्स अलार्म, करेक्ट रिजेक्शन, ये सारी चीज़ें कब होती है, राइट? तो मेक श्योर कि आप ये सिग्नल डिटेक्शन थ्योरी के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ गए हैं. नाउ लेट अस मूव फॉरवर्ड. अब एक सवाल आता है कि व्हाई सम सेंसरी इंफॉर्मेशन इज इग्नोर्ड. ऐसा क्यों होता है कि हम कुछ स्टिमुलाइज या कुछ सेंसरी इंफॉर्मेशन को तो अटेंड कर लेते हैं और कुछ सेंसरी इंफॉर्मेशन इग्नोर हो जाती है हमसे? व्हाई डज दिस हैपन? सो लेट अस अंडरस्टैंड दिस. एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं हैबिचुएशन. ठीक है, हैबिचुएशन के कॉन्सेप्ट को समझने से पहले एक एग्जाम्पल को समझते हैं, राइट? समटाइम्स व्हाट हैपेंस इज कि अभी तो सपोजिंगली यू नो एयर कंडीशनर है आपके रूम में, या फिर कोई और कूलर है आपके रूम में, या फिर अगर फैन चल रहा है आपके रूम में, तो इन तीनों में से कोई भी चीज़ को अगर आप ध्यान में रखें तो आप क्या सोच सकते हैं कि जब आपने फैन ऑन ही किया, चलिए फैन की एग्जांपल को लेके चलते हैं, राइट? जब आपने अपना फैन ऑन किया है तो उस वक्त उस फैन में कुछ आवाज आती है जिससे हमें पता लगता है कि फैन स्टार्ट हो गया, राइट? एक आवाज करता है हर एक फैन, या फिर कोई भी कूलर होगा या फिर कोई भी एयर कंडीशनर होगा, वो थोड़ी बहुत आवाज करता है, राइट? जिससे हमें पता लगेगा कि फैन जो है हमारा वो ऑन हो गया है. तो जब शुरुआत में वो फैन आवाज़ करता है जिससे हमें पता लगता है कि वो फैन ऑन हो गया, तो उस वक्त तो क्या है कि हमें उस स्टिमुलस का पता लग रहा है. स्टिमुलस इस केस में क्या हो गई? द नॉइज दैट इज मेड बाय द फैन, कूलर और द एयर कंडीशनर. बट आफ्टर सम टाइम जब हम उस कमरे में मे बी 20-25 मिनट या आधे घंटे या मे बी एक घंटे तक बैठ गए हैं, तो ऐसा होता है कि उस फैन की जो नॉइज है वो हमें इतनी डिस्टर्ब नहीं कर रही होती या उसके टूवर्ड्स हमारा इतना अटेंशन नहीं होता. बट सडनली अगर लाइट चली जाए, राइट? सडनली अगर लाइट चली जाए और ये फैन और ये कूलर और ये एसी जो भी आप इमेजिन कर रहे हैं वो बंद हो जाए, तब हमें अचानक से रियलाइज होता है कि इतनी देर से कुछ जो साउंड आ रही थी वो कहीं से बंद हो गई, राइट? तो इस वजह से, इस एग्जाम्पल से हम क्या समझ सकते हैं इज दैट ब्रेन, जो हमारा ह्यूमन ब्रेन होता है, इट इज प्राइमरीली इंटरेस्टेड इन चेंजेस इन इंफॉर्मेशन. कि जो भी हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है या जो भी हमें स्टिमुलाई मिल रहा है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से, उसके चेंजेस में इम्पॉर्टेंट होता है हमारा ब्रेन, राइट? इस वजह से दिस इज द ओनली रीजन वाई पीपल डोंट रियली हियर द नॉइज ऑफ द एयर कंडीशनर और द कूलर और द फैन, राइट? अनलेस इट इज सडनली स्विच्ड ऑफ और सडनली इलेक्ट्रिसिटी चली जाए और उसकी जो पावर है वो कट ऑफ हो जाए. तो इसीलिए होता क्या है कि हम हैबिचुएट हो जाते हैं, जो वर्ड है हैबिचुएशन, हम हैबिचुअल हो जाते हैं
उस साउंड से क्यों हैबिचुअल हो जाते हैं, क्योंकि देखो हमारा ब्रेन तो इंटरेस्टेड है चेंजेस इन इंफॉर्मेशन जानने में, कि इंफॉर्मेशन जो उसे मिल रही है बाहर से, जो स्टिमुलाई मिल रही है उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहे। बट जो एयर कंडीशनर की नॉइज है या फिर जो कूलर की नॉइज है या फिर जो आपके फैन की नॉइज है, वो एक पॉइंट पे जाके उसमें कोई चेंजेस नहीं हो रहे, वो सिमिलर हो रही है, राइट? वो मोनोटोनस होती जा रही है, इसीलिए ब्रेन इज नो लॉन्गर इंटरेस्टेड इन दैट इंफॉर्मेशन। और उसी वजह से होता क्या है कि हमारे कानों में वो आवाज़ तो पड़ रही होती है उस फैन की या फिर उस कूलर या फिर उस एसी की, बट हम एक्चुअली उस चीज़ पे अटेंशन नहीं दे रहे होते। इसीलिए सडनली जब वो चीज़ बंद हो जाती है तब हमें रियलाइज़ होता है कि अरे कुछ तो आवाज़ आ रही थी, वो कहाँ गई, राइट? सो दिस इज़ द प्रोसेस ऑफ हैबिचुएशन। इसी चीज़ को हम बोलते हैं हैबिचुएशन। इफ़ यू वॉन्ट टू नो द फॉर्मल डेफिनेशन ऑफ हैबिचुएशन, देन इट इज़ बेसिकली द टेंडेंसी ऑफ आर ब्रेन टू स्टॉप अटेंडिंग टू द कॉन्स्टेंट एंड द अनचेंजिंग इन्फॉर्मेशन। हमारे ब्रेन की एक टेंडेंसी होती है कि जो कॉन्स्टेंट इन्फॉर्मेशन आ रही है या फिर एक इन्फॉर्मेशन जो अनचेंज्ड है, राइट, चेंज ही नहीं हो रही है, मोनोटोनसली चलती जा रही है, उसको ब्रेन हमारा अटेंड करना बंद कर देता है। सो दिस इज़ द प्रोसेस ऑफ हैबिचुएशन। और हैबिचुएशन ही एक यू नो वन ऑफ द रीजंस है ऑफ व्हाई सम ऑफ द सेंसरी इन्फॉर्मेशन गेट्स इग्नोर्ड। इवन तो हम उस चीज़ को सुन रहे हैं बट हम अटेंशन नहीं दे रहे। सो दिस वॉज इट फॉर टुडे। अब टाइम है छोटे से क्विज का जिसमें आप अपनी नॉलेज को टेस्ट करेंगे। सो दीज आर द क्वेश्चंस ऑफ द क्विज, छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, इनके आप आंसर दे दीजिए। वेन एवर यू फील दैट यू आर प्रिपेयर्ड टू गिव दिस टेस्ट, यू कैन राइट द आंसर्स इन द कमेंट सेक्शन बिलो, या फिर आप अपनी नोटबुक में जिसमें नोट्स बना रहे हैं उसी में आप आंसर्स लिख सकते हैं। एंड वंस आपने ऑनेस्टली ये आंसर्स लिख दिए, उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए करेक्ट आंसर्स के साथ आप अपने आंसर्स को टैली करके चेक कर सकते हैं, राइट? एंड इफ़ यू फील कि कोई चीज़ अच्छे से समझ नहीं आई है तो कमेंट सेक्शन में लिख के अपने डाउट्स पूछिए, या फिर वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख के समझ लीजिए, राइट? सो दिस वॉज इट फॉर टुडे। आई नो द वीडियो हैज़ गॉन अ लिटिल लॉन्गर, बट ये टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट था, और कल के जो वीडियोस होंगे उसमें भी हम इम्पॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे सेंसेशन से रिलेटेड, जिसमें हम आई का स्ट्रक्चर भी पढ़ेंगे, आगे आने वाले दिनों में ईयर का स्ट्रक्चर, एंड वी विल स्टडी अ लॉट ऑफ अदर थिंग्स। सो इफ़ यू हैवंट सब्सक्राइब टू आवर चैनल येट, तो गाइज मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब बटन हिट करें, लाइक बटन हिट करें, एंड लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन कि आपको मैराथन में कैसा लग रहा है। इफ़ यू वॉन्ट एनी चेंजेस लेट अस नो, वी विल डू दैट। सो टिल देन हैव अ गुड डे एंड बाय बाय।